वेलकम बैक इन द वर्ल्ड ऑफ अनंत। तो आज है दिवाली का दिन, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आज मॉर्निंग से ही सारी चीज़ें कैप्चर करूं। तो सिर्फ शाम की पूजा नहीं, सुबह जो भी हमारे यहाँ प्रिपरेशन होती है, हमारे यहाँ जो भी खाने में बनता है, वो सब मैं आज आपको दिखाऊंगी। और उसके बाद तो मैंने शुरू किया, मैं सुबह ही उठ गई थी, लेकिन जो डेकोरेशन था हमने इस बार फूल से सारे डेकोरेशन किए हैं, डोर का, मंदिर वगैरह का। तो वो ना कैसे सुबह उसको थोड़ा टाइम लगता है, तो मैं उसमें लग गई थी। अब डोर का डेकोरेशन तो कंप्लीट हो गया है। अभी मैं बनाऊंगी नाश्ता। मैंने ऑलरेडी सूरन की सब्ज़ी बना दी है। तो हमारे यहाँ ना चावल, दही वड़े, पकोड़े वाली कढ़ी खाते हैं, उसके साथ फिर और अलग अलग आलू या लौकी वगैरह के पकोड़े खाते हैं। और दही वड़े में ना ट्रेडिशनल जो हमारे यहाँ बनता है वो मैं नहीं बनाती हूँ, क्योंकि वो मेरे घर में नहीं पसंद आता किसी को। मीठे वाले बनाती हूँ, जो दही भल्ले भी बोलते हैं ना, वो वाले। क्योंकि मेरे घर में मेरे हस्बैंड को या मेरा भाई भी आया हुआ है, तो जो भी मेरे घर में आते हैं ना बच्चे, सबको वही पसंद आता है, इसलिए मैं हमेशा मीठे वाले ही प्रेफर करती हूँ बनाना। तो उसकी तैयारी मैंने कर रखी है, बट ज़्यादा कुछ किया नहीं अभी। तो वो सब मैं बनाऊंगी और कुछ मिठाइयाँ भी बनाऊंगी मैं, कुछ मैंने बाहर से भी लाया है। चलिए मैं दिखाती हूँ कि मैं नाश्ते में क्या बना रही हूँ और बाकी चीज़ें। सूरन की सब्ज़ी बन रही है, सरसों वाली। अगर आपको देखना है कि इतनी लजीज हम कैसे बनाते हैं, तो वो आप देख सकते हैं रेसिपी। इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी चैनल पर डाली हुई है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। और आज के दिन ना सूरन बनाना काफ़ी शुभ होता है। लक्ष्मी पूजन के दिन हर साल हमारे यहाँ बनता है, तो मैं यहाँ भी बनाती हूँ। और यहाँ पे मैंने यहाँ पे रेड वाली साग बनाई है, पता नहीं इसे आप लोग क्या कहते हैं, हमारे यहाँ तो वो लाल साग बोलते हैं, तो वो बनाया है। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने पालक के पराठे, क्योंकि पालक इन्होंने ना बहुत सारा लाया था, तो मैंने सोचा नाश्ते में पालक के पराठे ही बना दूँ, तो मैं ये अभी बनाने वाली हूँ। और यहाँ पे मैंने दाल भिगा के रख दिया है दही वड़े के लिए, जो कि मैं नाश्ते के बाद बनाऊँगी। तो बस अभी इतनी प्रिपरेशन हुई है मेरी, बाकी मैं बनने के बाद आपको दिखाती हूँ कि और क्या क्या बनाया है मैंने।
गुड, वेरी गुड। डैडी के भी दे दो, डैडी के भी दे दो, डैडी के दे दो, डैडी के ऐसे, डैडी के। हाल यार